इस नीम के पेड़ को कहीं और शिफ्ट करेंगे आज खोद के। इसे नीम का पेड़ खोदने जा रहे हैं हम लोग। इस पेड़ को आज कहीं और शिफ्ट करेंगे। ये नीम का पेड़ है, बहुत अच्छा पेड़ है। यहाँ एक और पेड़ होगा अभी। ये नीम का पेड़ और ये यहीं पे लगेगा। ये गड्ढा खोद रहे हैं आयुष भाई। आयुष भाई गड्ढा खोद रहे हो? हाँ, खोद रहे हैं भाई। ये अभी हमने नीम का पेड़ खोद लिया है। ये यहीं पे लगेगा। ये वाला यहीं पे लगेगा इस गड्ढे में। आयुष भाई गड्ढे खोद रहे हैं। आयुष भाई गड्ढे खोद रहे हो? हाँ भाई, खोद रहे हैं। ये देखो पेड़ गया इसमें, या पेड़ अच्छे से हो जाएगा इसमें। सीधा सीधा कर दो पेड़, सीधा करो पेड़, सीधा कर दो। पानी डालो, पानी रुको, अभी पानी नहीं पड़ेगा। हो एकदम सीधे अभी वो भी लगे पेड़।